हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम कृष्णा कृष्णा हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे, हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे जय गोपी जन वल्लभ, जय गिरिवर धारी, जय राधा माधव जय कुंज विहारी, जय गोपी जन वरधारी।
Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna.
हरे कृष्णा सो वेरी वार्म वेलकम टू ऑल ऑफ यू फॉर टुडे सेशन ऑन द श्रीमद् भागवतम विल स्टार्ट आवर सेशन विद द प्रेयर्स ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रायेषु भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवति उत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी So we saw in our previous session, Yudhishthir Maharaj is being instructed by Narad Muni, and Narad Muni, because Yudhishthir Maharaj is disturbed, he is worried about his two uncles, Mahatma Vidur, Dhritarashtra, and Gandhari. So Narad Muni, he has revealed the information to Maharaj Yudhishthir that your uncle and your aunt, they are at a place called Saptasrota, which is in the Himalayas, and they are residing, they have taken shelter of the hermitages of great sages. So this is the information which is revealed by Narad Muni to Maharaj Yudhishthir, that your uncle who has left home now, Dhritarashtra and Mahatma Vidur, along with Gandhari, they have gone to the Himalayas, and on the foothills of the Himalayas, where Mother Ganges gets divided into seven streams. So at that place, they have taken shelter of hermitages of the sages. Now today we'll start with shloka number 53, text 53. So text 53, shloka number 53. Snatvanusavanam tasmin हुत्वा चाग्नीन यथा विधि अभक्ष उपशांतात्मा स आस्ते विगतय क्षणः स्नात्वा नुसवनं तस्मिन् हुत्वा चाग्नीन यथा विधि अभक्ष उपशांतात्मा स आस्ते विगतय क्षणः Translation. On the banks at Saptasrota, Dhritarashtra is now engaged in beginning Ashtang Yoga by bathing three times daily in the morning. Noon and evening, by performing the Agnihotra sacrifice with fire and by drinking only water. This helps one control the mind and the senses and frees one completely from the thoughts of familial affection. So Narad Muni, he is telling Maharaj Yudhishthir that what Dhritarashtra is doing there. Of course, he has gone to the Himalayas, but what is he doing? Has he gone for a picnic? Has Dhritarashtra and Mahatma Vidur and Gandhari, have they gone for picnic? No. They have gone for some very, very special purpose. And Dhritarashtra is engaged in that purpose. So what is Narad Muni saying here? He is saying, Snatva nu savanam tasmin. Snatva means to take bath, snan, to take bath. Anu savanam. Three times. He is taking bath three times a day. Morning, noon and evening.
हुत्वा च अग्निन यथा विधि एंड ही इज ऑल्सो हुत्वा मीन्स टू परफॉर्म यज्ञ सो ही इज ऑल्सो परफॉर्मिंग हुत्वा च अग्निन विच अग्नि विच हुत्वा मीन्स टू परफॉर्म यज्ञ और टू परफॉर्म सैक्रिफाइस सो विच सैक्रिफाइस च अग्निन अग्नि फायर सैक्रिफाइस अग्निहोत्र सैक्रिफाइस दैट इज कॉल्ड सो He is performing Agnihotra or fire sacrifice. Yathavidhi, according to scriptural rules and regulations, Dhritarashtra, as Narad Muni is telling here to Maharaj Yudhishthir, that he is performing Agnihotra fire sacrifices. Abhaksha Upashantatma. And he is अब भक्ष अब भक्ष मीन्स टू ईट अब भक्ष मीन्स ही इज नॉट ईटिंग ही हैज स्टॉप्ड ईटिंग अब भक्ष उपशांतात्मा ही हैज स्टॉप्ड ईटिंग एंड ही हैज कंप्लीटली कंट्रोल्ड हिज सेंसेस एंड द सटल बॉडी उपशांत आत्मा तो आत्मा वर्ड इन संस्कृत हैज According to the context, they have different meanings. Sometimes Atma means the soul. So that is called Jeevatma. Then many a times Atma also means me, my body. Many a times Atma also means the mind. And sometimes Atma is also referred to the senses. The word Atma also refers to the senses many times. So here, Upashantatma means When you stop eating, so your senses are controlled. So he is shanta. He is able to pacify and control his senses. Sa aste vigata ishanaha. Vigata ishanaha. So he is able to rid himself or he is able to detach himself from family affection. So the process of yoga which is told by Narad Muni here. So what is yoga? First of all, we need to understand yoga means yog. In Sanskrit, the word yog means union. And viyog means separation. It's opposite. Viyog means separation. Yog means union. Union with whom? Union with the Supreme Lord. So the process which is spoken here by Narad Muni, this process is called Ashtang Yoga process. And this Ashtang Yoga process is a mechanical process. It's not a spiritual process. It's a mechanical process to gradually move from bodily platform. As we all know that there are four platforms of existences. Which are those? The most lowest platform of existence is the bodily or sensual platform of existence. Bodily platform is also called sensual platform of existence. That is the lowest. Generally animals, they are some humans also many times. So lowest platform of existence. Then above bodily or sensual platform is mental platform of existence then above mental platform of existence is intellectual platform of existence mental platform means painters singers those modern meditation classes they are all mental activities Nowadays, yoga societies, what we see, they teach meditation. That is not a spiritual activity. It's a mental activity. Many a times, people perform mental activities and they get some mental peace and they think that they are on spiritual platform. Right? So, they attain some mental peace and they think that they are on spiritual platform. So, above mental platform is intellectual platform. Speculators, Gyanis,
those who speculate on God, impersonalists, they are all intellectual platform because they speculate about God. And the highest above intellectual platform is spiritual platform of existence. What is spiritual? Spiritual platform is when you realize God, when you know who is Krishna, when you come in touch with Krishna, when you are able to develop your relationship with Krishna, that is spiritual platform of existence. So yoga process, what is spoken by Narad Muni here, is a mechanical process to detach ourselves from matter, detach ourselves from material coverings, the body, things related to the body like society, country, all these things, family. So to detach ourselves from body and things related to the body, that is called, so this yoga process is a mechanical process for that, to detach ourselves. So that is why there are different stages in this yoga process spoken by Narad Muni here. And we are seeing Dhritarashtra is performing that. So different, there are different stages, yam, niyam, asan, pranayam, pratyahar, dharana, dhyan, samadhi. Now, if you see, first five are purely bodily activities, right? They have nothing to do with spirit. They have nothing to do with the Lord. So it's a mechanical process. In the beginning, it's purely a mechanical process. And slowly when we raise ourselves from bodily to mental, mental to intellectual, then gradually this process takes you to spiritual platform also. It's a very gradual and a mechanical process. So here Narad Muni, if you see in the shloka, what is he saying? Sa aste vigatai shanaha. So Dhritarashtra, he became detached from all material attachment, from all family affection. He became detached because the whole life, this was what Dhritarashtra was doing. And because of family affection, he was even envious of pure devotees of Krishna, the Pandavas. Right? So, this yoga system gradually helps us to raise ourselves to a spiritual platform and ultimately to realize within our heart the Supreme Absolute Truth as Paramatma. The yogis, when they advance, they are able to see the Lord within the heart as Paramatma. So, by material education, we learn to concentrate or focus on nonsensical things. Cinema, liquor, brothels. These are all products of material education. But the education of yoga system, it's a completely different aspect. The yoga system, it enables us to forget all these nonsensical things. Because material education means soul killing civilization. Material education means to kill the soul of a person and help him in getting attached to nonsensical things. But yoga system enables us, helps us to completely shun away, to completely destroy or demolish all these material attachments. So basically, if you see, what is yoga? Yoga system is a process by which we forget what we have acquired by material education, right? So this yoga process is not the ultimate end. It helps us in the beginning to forget what we have learned in our life through material education. So to forget, to cut off our relationship with all nonsensical things. And then finally, once we have become detached from all these things, then the higher process is revealed, which is Bhakti Yoga, right?
So that is why here now Narad Muni is saying that abhaksha upashantatma. You see on your screen the shloka. Abhaksha, that Dhritarashtra has stopped eating. So fasting is very important for spiritual advancement. You cannot be a sense gratifier eating all kinds of nonsense and simultaneously become a great yogi. No. There are two kinds of people, yogi or bhogi. Yogi means who eats only Krishna prasadam or who controls his eating. Bhogi means eats all nonsense, drinks all nonsense, who does not know what to eat, what not to eat. He is a bhogi. Yogi means he knows what to eat, right? So you cannot do unrestricted eating and become a yogi. So Dhritarashtra here has done that. Here Narad Muni is saying that Dhritarashtra is in the ashram, in the hermitages of these sages, and he's practicing this Ashtanga Yoga system by restraining himself from all material attachment. And it begins with stopping eating and here Dhritarashtra has stopped all kinds of eating, but basically to stop eating nonsense, that is the first step which is required, and Narad Muni is telling here in this shloka. So stopping eating and simultaneously becoming detached from material attachments, these two things are mentioned here by Narad Muni. Now let us see shloka number 54. Jitasano jitashvasah pratyahrit sadindriyah hari bhavana yadvasta rajah satvatamo malah. Jitasano jitashvasah pratyahrit sadindriyah हरि भावन याध्वस्त रजस सत्वतमो मलह. Translation. One who has controlled the sitting postures, the yogic asana, and the breathing process can turn the senses towards the absolute personality of Godhead and thus become immune from the contaminations of the modes of material nature, namely mundane goodness, passion and ignorance. So what is the effect of this yoga system? That is mentioned here in this shloka. Very important shloka. What is Narad Muni saying here to Yudhishthir? Jitasano. Jita asano. Asana means the place where you sit, sitting posture or sitting place. So jitasano jita shvasaha. Shvasa means to control the breathing process. Shvasa means breathing. So to control sitting as well as breathing. Okay. Pratyahrita. Pratyahar. This is one of the stage of Ashtanga Yoga process, which is called Pratyahar. So I will tell you all the eight stages now. So Hrit Shad Indriyaha. Shad Indriyaha. By this process, you control Hrid Shad Indriyaha. You control all the senses and the mind. Shad Indriya means five senses and the mind. Hari Bhavanaya Dvasta. And by this process, Hari Bhavanaya, your Bhavana becomes of Hari. That means you become Krishna conscious. You become Krishna conscious. Till you are materially conscious, how can you be Krishna conscious? So to turn away from matter and focus towards Krishna. Right. Raja Sattva Tamo Malaha, and get over and rise above Sattva, Rajas and Tamas. Rise above the three modes. Right?
So Narad Muni is telling Yudhishthir Maharaj that this process, what is this process? This process is called Ashtang Yoga. Ashtang means there are 8 stages in this Ashtang Yoga system. Now, Ashtang Yoga is not a process which is recommended in Kali Yuga. I will tell you why this process is not recommended in Kali Yuga. Because in Kali Yuga, you cannot follow the Ashtang Yoga process. The only process which is effective in Kali Yuga is Bhakti Yoga. No other process can help. So, what is this Ashtang Yoga? So what we see here Dhritarashtra doing, this is Ashtang Yoga. And Narad Muni is telling what is Ashtang Yoga. So he is saying Jitasano. So first, there are 8 stages of Ashtang Yoga. Ashtang means 8. Asht means 8. Ang means 8 steps. So the first step is called Yam. The second is called Niyam. The third is called Asan. Then the fourth is called Pranayam. The fifth is called Pratyahar. Then the sixth is Dharana. Then the seventh is Dhyan. And the eighth stage is Samadhi. So Yam Niyam means do's and do nots. There are some things which you have to do and some things which you should not do. So do's and do nots, this is called Yam and Niyam. Then Asan, then you cannot practice this Ashtang Yoga in a city, in a busy city, in a busy metropolis, no. You have to go to either forest or in a place of pilgrimage, because you have to be at a place which is in goodness. You cannot practice Ashtang Yoga in a passionate or a ignorant place. And city life means either Rajoguna, passion, or Tamoguna, ignorance. So you cannot practice Ashtang Yoga in a city. It's impossible. So either you have to leave home and go to the forest, that's what they have done, Dhritarashtra, or you have to go and stay at Vrindavan or Dwarka or Jagannath Puri or in the Himalayas you have to go. These are the only places which you can go. So that is called Asan, the third stage. Then the fourth stage is Pranayam. Then you have to sit there. Take an asan, you have to sit there and you have to start to regulate your breathing. That is called pranayam. Pranayam, pranvayu. So you have to control your pranvayu through breathing. And then pratyahar. Now what is pratyahar? So pratyahar means the process where we give up all material activities. We give up all material activities and we only engage in the spiritual activities. That is called pratyahar. So to engage in the service of the Lord is called pratyahar. Actually, if you see in Krishna consciousness, we follow all this process. This whole Ashtang Yoga, when a person is practicing Krishna consciousness, he is following these 8 things automatically. Because we live in temple. We don't live outside, right? Then asan means to stay in a pious, in a pure place. So we stay in temple or in Vrindavan or in Dwarka or in Puri. Then pranayam, the process of chanting Hare Krishna Maha Mantra is much more powerful than pranayam, right? So we do that also. Then pratyahar, we don't do any material activity, only Krishna conscious work. What is whole day engagement of a devotee? Preaching Krishna consciousness. So no material activity. And even while eating, he is eating Krishna prasadam. Isn't it? So pratyahar. Then the fifth stage is dharana. Sorry, the sixth stage. Fifth is pratyahar. Sixth is dharana. So dharana means to install the Lord within the heart. Every morning we do Mangal Arati, we do Darshan Arati. Every time we are having Darshan of Krishna in the temple. That is Pratyahar. Sorry, that is Dharana, installing the Lord in the heart.
So you are always meditating on Lord Jagannath or the deity whom you worship. Whole day you are thinking of Krishna within the heart. So that is dharana. Then dhyan. Dhyan means to engage in Krishna consciousness. Whatever activity you do, thinking of Krishna, that is dhyan. A devotee is always meditating on Krishna because he is not doing anything which is not Krishna conscious. So that is dhyan. Even while sleeping, while talking, while walking, you are only thinking of Krishna. So pure meditation. And the last stage is samadhi. Samadhi means to merge into, to fully immerse your consciousness in Krishna. Your consciousness gets locked with Krishna. That can only happen when you love Krishna. That is samadhi. So love for Krishna is called samadhi. And you see what Narad Muni is saying here. Hari bhavanaya. Hari bhav means what? Love for Hari. You see the shloka on your screen. Jitasano jitashvasa pratyahrita shadindriyaha. When you are able to conquer your senses, when you are able to follow this ashtang yoga, what will happen? Hari bhavanaya. You will become lover of Krishna. That is the goal of ashtang yoga. Narad Muni is saying here, you see. And then what will happen? Raja sattva tamo malaha. You will rise above rajoguna, tamoguna and sattvaguna. You will rise above the modes. Otherwise, there is no other way. There is no other way to rise above the modes. Only one way. Only one way. Krishna's service. Bhakti yoga is the only solution. All yoga systems ultimately lead to bhakti yoga. And you see all great sages in our history, all great personalities in our history you take Narad Muni, you take Lord Hanuman, you take any great person, you take Rupa Goswami, you take Prahlad Maharaj, Dhruv Maharaj, Sanatan Goswami, all great personalities, they are all bhakti yogis. They may have followed some other processes in the past, but ultimately they have come to bhakti yoga. Because otherwise, yoga is of no use. Yoga means what? Yoga means union with Krishna. If Krishna is not there, yoga is useless. Yoga is not simply gymnastics. Nowadays, yoga has become gymnastics. But yoga actually means what? Our connection, our union with Krishna. So if Krishna is not there, there is no meaning to yoga, right? So that's what Narad Muni is telling here. That this is, Narad Muni is not telling that Dhritarashtra was doing that. He's not saying that. It's not that Narad Muni is saying that Dhritarashtra was, he became a lover of Hari. No, Dhritarashtra never became lover of Krishna. Vidur was lover of Krishna. Dhritarashtra never became lover of Krishna. But he tried following the Ashtang Yoga process. But he could not reach love of Krishna. We will see why. Now text 55, shloka number 55. Vijnanatmani sanyojya Kshetrajye pravilapyatam Brahmanyatmanam adhare घटाम बरमिवांबरे विज्ञानात्मनि संयोज्य क्षेत्रज्ञे प्रविलाप्यतम ब्रह्मण्यात्मानम आधारे घटाम बरमिवांबरे. Translation: Dhritarashtra will have to amalgamate his pure identity with intelligence and then merge into the Supreme Being with knowledge of his qualitative oneness. As a living entity with the Supreme Brahman, being freed from the blocked sky, he will have to rise to the spiritual sky. You see, now what is Narad Muni saying here? Narad Muni in the previous shloka has not told, please remember this is very important. Narad Muni did not say that Dhritarashtra reached love of Godhead. No. He said that the process of yoga is meant to take you to love of Godhead.
Dhritarashtra never reached bhakti. He remained a yogi only, a normal yogi. He never became a pure devotee. Vidur, Mahatma Vidur is a pure devotee. Dhritarashtra never, even when he left his body, he was not a pure devotee. He remained an impersonalist. Why? We will see. So, what is Narad Muni saying here in this shloka? He is saying that Vijnanatmani Sanyojya. Vijnan means our realized knowledge. What is realized knowledge? To know who I am. That is self-realization. So, Vijnanatmani, to know about me. None of us know about us. None of us know about who we are. So, Vijnanatmani means to know who I am. Sanyojya. When perfectly you know who you are, then Kshetrajye Pravilapyatam. In that consciousness, he has to merge with what? Brahmanyatmanam Adhare. He has to merge his intelligence. He has to merge his existence with the Supreme Brahman. Brahmani Atmanam. Because he should know that I am not this body. And he has to merge his consciousness with Brahman, the Supreme. Ghatambaram Ivambare. And Ghata Ambar. Ambar means sky. And he has to break that barrier of this material sky and reach the spiritual atmosphere. So as soon as we desire to go against Krishna, we come in touch with this material world. This material world is called as Mahat Tattva. It's a part of spiritual world, but this is a dark region. So this is called Mahat Tattva. We have discussed earlier also. Those who have just joined, they can visit our Brahma Samhita sessions. It's there on our YouTube channel. So Brahma Samhita, we have discussed about this also. So Mahat Tattva, as soon as a living entity desires to go against Krishna or he misuses his free will, he comes in touch with Mahat Tattva or material world. So by the process of yoga, you see, so once you come in touch with material world, you forget yourself because you start identifying with the body. Now to re-establish our original identification, the process of yoga is there. Right? So, in different yoga processes, there are different yoga processes. So some of the yoga processes you amalgamate. That means you rise above sensual platform by fasting, by tapasya, by austerity, by penance, by standing on fire and doing tapasya, by standing submerged in water and doing austerity. So different kinds of austerities people do to rise above bodily platform. Then you also have to rise above mental platform. Then you have to also rise above intellectual platform. So you have, that is called amalgamation. You rise above the body means what? You have amalgamated the body. Now body is useless for you. Then you rise above the mind. You have risen above the mind, above material mind, of course. Not, you cannot rise above spiritual mind because that's what you are. So you rise above the material mind. Then you rise above intellectual sphere also. So amalgamating your intellect, because highest is intellect. So then you merge your intellect with pure intellect. Right? So, with pure intellect, with pure intelligence, you raise yourself to Brahman platform. Right? So, Dhritarashtra reached Brahman platform. He never reached Godhead. He never reached spiritual platform, I mean, supreme platform. He reached till Brahman platform. Right? So as we know, there are three platforms of realizing God. The most lowest platform is Brahman platform, where people think that God is not a person or God is formless. Those who have never seen God, they think like this. Now those who see God within the heart, they are called yogis.
they are higher. That is called Paramatma realization. And those who personally see Krishna, they are called Bhagwan realized. They are devotees. So impersonalists, those who are intellectual, those who are looking after intellectual pursuits, those who want to understand God by intelligence, they only reach Brahman platform or impersonal platform. Whole life they think that God is formless, lowest platform, because they have no realization of God. It's just intellectual. Those who rise above that, yogis, they see Lord Krishna within the heart, like Narad Muni did. So that is called Paramatma realization. They see Krishna within the heart. And highest is when you see the Lord in front with your eyes. That is called Bhagwan realization. So Dhritarashtra could not reach Bhagwan realization. He could not also reach Paramatma realization. Why? Because he was an offender of devotees. Right? He was an offender of devotees. Krishna can tolerate everything, but he cannot tolerate his devotees being offended. And Dhritarashtra was an offender of the Pandavas. That's why, although he reached impersonal liberation, but he never reached Krishna realization. He could never realize Krishna. Krishna realization is only possible by the mercy of Vaishnavas, by the mercy of pure devotees. Although Vidur was merciful toward Dhritarashtra, now whatever realization Dhritarashtra reached was because of Vidur only. But still he could not reach highest platform. Right? So devotees do not undergo all these processes. They never undergo all these mechanical processes. They are not interested because they are already in the spiritual sky. It's just that their body is here as of now, but their consciousness is with Krishna. So as soon as they finish the body, they go back to Krishna. So devotees are not interested in all these yoga processes. You'll never see devotees undergoing all these processes. No, they are happily serving Krishna, and they know that I am with Krishna eternally, and they go back to Krishna. But Dhritarashtra, because he was an offender of devotees, he could never realize that platform. Although he had mercy of Mahatma Vidur, but Krishna did not allow him to reach highest platform. So the greatest danger in spiritual life is to offend sadhus. Those who offend saintly people, they can never reach Krishna. They can never advance in bhakti. And if we please a sadhu, if we please devotees, then Krishna becomes very happy. Krishna becomes pleased. So that's what we see here in the life of Dhritarashtra. So those of you, those who have not liked the video, kindly like and comment. We'll continue our discussion in the next session. Today we'll stop here. Hare Krishna. Hare Rama, Rama Rama.
हरे कृष्णा, आप सबका बहुत बहुत स्वागत, हार्दिक अभिनंदन आज के भागवत के सत्र में। प्रार्थना के साथ अपने सत्र को प्रारंभ करेंगे। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत्। नष्टप्रायेष्व भद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवत्युत्तमश्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। तो हमने देखा किस तरह से नारद मुनि महाराज युधिष्ठिर को बता रहे हैं, उनके चाचा और ताऊ मतलब महात्मा विदुर और धृतराष्ट्र और गांधारी माता गांधारी कहाँ पे हैं, क्योंकि युधिष्ठिर बहुत परेशान थे, दुखी थे कि हमारे दोनों, हमारे चाचा जी और हमारे ताऊ जी कहाँ चले गए घर छोड़ के। तो नारद मुनि उनको बता रहे हैं, हमने कल के पिछले सत्र में देखा कि नारद मुनि बता रहे हैं कि तुम चिंता मत करो, दोनों अपनी धृतराष्ट्र अपनी पत्नी और महात्मा विदुर के साथ वो लोग हिमालय के हिमालय जहां पे गंगा सात नदियों सात धाराओं में बटती है वहां पे ऋषियों के आश्रम में उन्होंने आश्रय लिया हुआ है। तो ये नारद मुनि ने युधिष्ठिर महाराज को बताया ताकि युधिष्ठिर महाराज परेशान न हो और उनकी खोज में न निकले। तो ये नारद मुनि यहां पे उनको बता रहे हैं। अब आज हम देखते हैं 53वें श्लोक से। तो श्लोक नंबर 53, स्नात्वानुसवनम तस्मिन् उत्वा चाग्निन् यथा विधि अभक्ष उपशांतात्मा स आस्ते विगतय क्षणः। स्नात्वानुसवनम तस्मिन् उत्वा चाग्निन् यथा विधि अभक्ष उपशांतात्मा स आस्ते विगतय क्षणः। ट्रांसलेशन अनुवाद। ऑन द बैंक्स एट सप्त स्रोत Dhritarashtra is now engaged in beginning Ashtang Yoga by bathing three times daily in the morning, noon and evening, by performing the Agnihotra sacrifice with fire and by drinking only water. This helps one control the mind and the senses and frees one completely from thoughts of familial affection. Ab hum iska anuvad dekh lete hain Hindi mein. Narad Muni kya keh rahe hain Maharaj Yudhishthir se? तो नारद मुनि कह रहे हैं गंगा के तट पे सप्त स्रोत नाम की जगह पे धृतराष्ट्र अपने अष्टांग योग का पालन कर रहे हैं, तीन बार स्नान करते हुए, प्रातः दिन में और सायंकाल में, और साथ ही साथ वो अग्निहोत्र यज्ञ भी कर रहे हैं और सिर्फ जल ग्रहण कर रहे हैं। इससे उनका मन वो वश में कर पाएंगे और अपनी इंद्रियों को वश में कर पाएंगे और पारिवारिक और शारीरिक संबंधों से छूट जाएंगे। तो
तो अब आप देखिए नारद मुनि यहां पे श्लोक में धृतराष्ट्र कौन सी विधि का पालन कर रहे हैं वो भी बता रहे हैं महाराज युधिष्ठिर को। क्या बता रहे हैं? स्नात्वा नु सवनम तस्मिन। आप देखिए अपने स्क्रीन पे जो श्लोक है इसमें कह रहे हैं स्नात्वा नु सवनम कि तीन बार वो नहा रहे हैं, तीन बार स्नान कर रहे हैं, सुबह दिन में और शाम को। और तस्मिन हुत्वा च अग्निन, हुत्वा और यज्ञ कर रहे हैं, हुत्वा हुत्वा मतलब यज्ञ करना, तो यज्ञ कर रहे हैं। कौन सा यज्ञ? अग्निन, अग्नि वाला यज्ञ, च अग्निन। देखिए हुत्वा च अग्निन, तो कौन सा यज्ञ कर रहे हैं? च अग्निन यथाविधि, तो अग्निहोत्र यज्ञ कर रहे हैं। अग्नि वाला जो हम अग्नि का यज्ञ करते हैं उसे अग्निहोत्र यज्ञ कहते हैं। तो धृतराष्ट्र अग्निहोत्र यज्ञ कर रहे हैं यथाविधि, विधि के साथ सारे नियम पालन करते हुए। अभक्ष उपशांतात्मा, और अभक्ष, भक्ष मतलब भक्षण का मतलब खाना, खाना भोजन ग्रहण करना। तो उन्होंने अब भक्ष खाना छोड़ दिया है। उपशांतात्मा और उपशांत आत्मा, आत्मा जो शब्द है संस्कृत में, इसे कई अलग अलग जगहों पे अलग अलग रूप में अलग अलग इसका अर्थ होता है। कई जगह पे आत्मा जो वो क्या वहां चर्चा चल रही है, किस परिपेक्ष में वो बोला जा रहा है, उस हिसाब से उसका अर्थ होता है। संस्कृत में हर शब्द का अर्थ परिपेक्ष के हिसाब से होता है, तो हर भाषा में यही होता है, हर शब्द का अर्थ एक ही नहीं होता, अलग अलग जगह पर बदल जाता है। तो जैसे आत्मा शब्द का प्रयोग जब हम करते हैं तो कई जगह पे आत्मा का मतलब होता है शरीर, कई जगह पे आत्मा का मतलब होता है, कई बार आत्मा को मन के लिए भी प्रयोग किया जाता है, आत्मा को कई बार बुद्धि के लिए भी प्रयोग किया जाता है, और आत्मा को कई जगह पे जीवात्मा यानी हम आत्मा मतलब हम जो हैं शरीर से परे उसके लिए भी प्रयोग किया जाता है, तो अलग अलग जगह पे। तो यहां पे आत्मा का मतलब है अभक्ष। भाई जब आप खाना छोड़ देंगे तो क्या होगा? उपशांत, शांत क्या हो जाएगा? हमारी इंद्रियां, तो इंद्रियों पे संयम आ जाएगा। नारद मुनि कह रहे हैं कि उन्होंने खाना छोड़ दिया भोजन, जिससे उनकी इंद्रियां जो है वो शांत हो गई, संयमित हो गई। स आस्ते विगताय क्षणहा, और इससे उन्हें जो शारीरिक संबंध, पारिवारिक, सामाजिक, देश का जो आकर्षण था वो खत्म हो गया। इससे हमारा जो पारिवारिक और जो हमारे शारीरिक जो भौतिक रिश्ता होता है, जो संबंध होता है, उससे हमें मुक्ति मिल जाती है, नारद मुनि यहां पे कह रहे हैं। तो आप देखिए यहां पे जो योग की विधि नारद मुनि बता रहे हैं, इस योग की विधि को कहते हैं अष्टांग योग। क्या कहते हैं? अष्टांग योग। अष्ट अंग, अष्टांग मतलब अष्ट, इसके आठ अंग हैं। अभी हम बताएंगे कौन कौन से हैं वो आठ अंग। तो ये एक भौतिक तरीका है, ये एक भौतिक विधि है जिससे हम धीरे धीरे एक आयाम से दूसरे आयाम पे जाते हैं। जैसे हमने कई बार आपको बताया है, कई बार हमने इसकी चर्चा की है कि जीवन को जीने के चार आयाम होते हैं, जो भगवान ने भगवद गीता में बताया है तीसरे अध्याय में, इंद्रियाणि पराण्याहुरिन्द्रियेभ्यः परम मनः, मनसस्तु परा बुद्धि, यो बुद्धे परतस्तु सः। तो चार आयाम होते हैं। सबसे नीचतम आयाम जो होता है, नीच आयाम जो होता है, उसे कहते हैं शारीरिक आयाम। इसको इंद्रियों का आयाम भी कहते हैं। ये सबसे नीचतम होता है। जानवर वगैरह देखेंगे या कई इंसान भी पूरी तरह शारीरिक आयाम पे होते हैं, उन्हें और कुछ नहीं चाहिए, बस शरीर।
के बारे में सोचते हैं, जो थोड़ा सा ऊपर उठ जाते हैं, अब इससे ऊपर जो आयाम होता है उसे कहते हैं मानसिक आयाम, मन का आयाम। इसमें कौन कौन आते हैं? तो जो आर्टिस्ट लोग होते हैं, पेंटर्स होते हैं, गायक होते हैं, ये सब मन के आयाम पे आते हैं। आजकल जो ध्यान लोग करते हैं ना, ध्यान मेडिटेशन जो योग के केंद्रों पे सिखाया जाता है, ये सब मानसिक आयाम है। कई बार होता क्या है कि लोग योग का पालन करते हैं और उससे क्या होता है, उनको मानसिक शांति मिल जाती है। लोगों को लगता है यही अध्यात्म है, मानसिक शांति को आजकल लोग अध्यात्म समझते हैं, उसे आत्मा का आयाम समझ लेते हैं। तो ये हो गया मन का आयाम। इसके ऊपर आता है बुद्धि का आयाम। अब बुद्धि का आयाम क्या होता है? तो बुद्धि का आयाम मतलब जो लोग भगवान के बारे में अपनी बुद्धि से भगवान को समझना चाहते हैं कि भगवान ऐसे होंगे, भगवान वैसे होंगे, अपने मनगढ़ंत तरीके से जो भगवान को समझना चाहते हैं उन्हें कहते हैं, तो वो बुद्धि का आयाम होता है। और उससे भी ऊपर होता है आत्मा का आयाम, उच्चतम आत्मा, जिसे हम जो भगवान का साक्षात्कार जिन्हें हो जाता है, जिन्हें पता लग जाता है कि मैं भगवान का अंश हूं, उसे आत्मा का आयाम कहते हैं। तो शारीरिक आयाम से ऊपर जाने के लिए कई सारे मार्ग बताए गए हैं और उसमें से योग की भी कई सारी विधियां बताई गई हैं। ये अष्टांग योग की विधि जो है ये यही करती है, हमको धीरे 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 शरीर के आयाम से मानसिक आयाम, मानसिक से बुद्धि का आयाम और बुद्धि से आध्यात्मिक आयाम पे ले जाने का ये मार्ग है। तो क्योंकि जब तक हम भौतिक चीजों से हमारा आकर्षण होगा, भगवान से कैसे आकर्षण होगा? अगर हम भौतिक चीजों से आकर्षित रहेंगे, अगर उन्हीं चीजों से हमारा आकर्षण रहेगा, तो हम कभी भी भगवान से आकर्षित नहीं हो पाएंगे, भगवान से अटैच नहीं हो पाएंगे। तो इसीलिए जो योग की विधि है उसमें हमें भौतिक आकर्षण से सबसे पहले दूर किया जाता है, हमारे शरीर का आकर्षण, जो शारीरिक आसक्ति है, आसक्तियों से सबसे पहले दूर करते हैं। और जो ये अष्टांग योग की विधि है इसमें धीरे धीरे जब हम आध्यात्मिक आयाम पहुंचने लगते हैं तो जो योगी होते हैं वो भगवान को अपने हृदय में दर्शन कर पाते हैं। तो आजकल की का जो परिवेश है, तो आजकल का समाज है, जो अभी हम देखते हैं, जो विद्या लोगों को स्कूल में या कॉलेजों में मिलती है, एजुकेशन सिस्टम में, ये हमें फालतू की चीजों में आसक्त करता है, उनके बारे में उनकी चेतना बढ़ाता है। लोग किससे आसक्त होते हैं? शरीर से, पिक्चर हॉल से, दारू से, शराब से, तो गंदी चीजों से आकर्षण, ये हमें आज की विद्या प्रणाली सिखाती है। ये हमारी चेतना को नष्ट करती है, ये आत्मबोध का विनाश करती है। ये हमें आसक्ति इन चीजों से कराती है। और योग की विधि क्या है कि जिन चीजों से ये विद्या प्रणाली, जिन बकवास चीजों से हमारा आकर्षण हो चुका है, उससे आकर्षण हटाना, ये योग का पहला स्तंभ है। ये योगिक विधि का पहला जो शुरू के जो आयाम है वो इसी के लिए। उन चीजों को भूलना जो हम पिछले कई सालों से, जिन चीजों से हम आकर्षित हुए हैं, उन जिनसे हम आसक्त हो चुके हैं, उन्हें भूलना, ये पहला लक्ष्य होता है योग का। योग का मतलब क्या होता है? आजकल तो योगा का मतलब जिम्नास्टिक्स हो गया है, हाथ पैर ऊपर नीचे करो, शरीर ऊपर नीचे।
योग का मतलब ये नहीं होता, योग का मतलब क्या होता है, योग का मतलब जुड़ जाना। संस्कृत में योग का मतलब होता है जुड़ जाना, वियोग का मतलब होता है अलग हो जाना। तो योग जो है वो हमें जोड़ता है, किससे जुड़ना, भगवान से। तो धृतराष्ट्र ने पूरे जीवन सिर्फ परिवार, दुर्योधन, राज्य हड़पना, ये करना, उसकी सब यही सब किया, लेकिन महात्मा विदुर की कृपा से अब उसे योग की विधि का पालन करने का मौका मिल गया। और अब हम देख सकते हैं, आप देखिए इस श्लोक में नारद मुनि क्या कह रहे हैं कि अब भक्ष उपशांत आत्मा, तो उसने अभी खाना छोड़ दिया, धृतराष्ट्र ने खाना छोड़ दिया। तो जब तक हम शारीरिक आयाम पे रहेंगे हम ऊपर नहीं उठ सकते इससे, तो इससे उठने के लिए ये सारी विधियां, व्रत करते हैं लोग, खाना छोड़ देते हैं, सिर्फ जल पे रहते हैं, तो इस तरीके की सारी विधियां अष्टांग योग में बताई गई हैं और धृतराष्ट्र यहां पे वो कर रहे हैं। और योग विधि की का प्रारंभ होता है जिह्वा के वेग को संयमित करने से। दो तरह के लोग होते हैं, योगी और भोगी। तो जो योगी होगा, जो भोगी होगा, वो कभी योगी नहीं हो सकता। जो बकवास चीजें खाएगा, जो अपनी जिह्वा पे गलत चीजें डालेगा, वो कैसे योगी होगा, क्योंकि जैसा अन्न वैसा मन, यू आर वॉट यू ईट। तो भोगी कभी योगी नहीं हो सकता। तो योगी का मतलब जिह्वा का संयम, और जिह्वा का संयम होता है भगवान का प्रसाद लेके। हालांकि धृतराष्ट्र तो यहां सब कुछ छोड़ दिया, लेकिन जो भक्त होते हैं वो सिर्फ भगवान का प्रसाद लेते हैं, बाहर जो तमोगुण और रजोगुण और सत्वगुण का अन्न है या खाना है वो नहीं खाते, वो शुद्ध सत्व का खाना खाते हैं जो भगवान का प्रसाद होता है। तो बिल्कुल बेतहाशा, बिल्कुल बिना किसी रोक टोक के जिह्वा को बिल्कुल संयम खत्म हो जाना, वो योगी नहीं, वो भोगी है। और जो भोगी होगा वो कभी योगी नहीं हो सकता। इसीलिए धृतराष्ट्र, आप देखिए नारद मुनि कह रहे हैं श्लोक में, यहाँ पे उन्होंने अपनी जिह्वा के संयम किया, भोजन जो खाना है वो छोड़ दिया उन्होंने। अब 54वां श्लोक, जितासनो जितश्वासः प्रत्याहृत षडिन्द्रियः हरि भावन याध्वस्ता रजसत्वतमो मलः। जितासनो जितश्वासः प्रत्याहृत षडिन्द्रियः हरि भावन याध्वस्ता रजसत्वतमो मलः। ट्रांसलेशन, अनुवाद, वन हु हैज कंट्रोल द सिटिंग पोस्चर्स, द योगिक आसन एंड द ब्रीदिंग प्रोसेस कैन टर्न द सेंसेस टुवर्ड्स द एब्सोल्यूट पर्सनालिटी ऑफ गॉडहेड एंड दस बिकम इम्यून फ्रॉम द कंटामिनेशन ऑफ द मोड्स ऑफ मटीरियल नेचर, नेमली मंडेन गुडनेस, पैशन एंड इग्नोरेंस। अब हम इसका अनुवाद देख लेते हैं हिंदी में, नारद मुनि क्या कह रहे हैं। तो नारद मुनि कह रहे हैं कि जिसने अपनी इंद्रियों को संयमित कर लिया है आसन से और श्वास के संयम से, वो अपनी इंद्रियों को भगवान की सेवा में लगा देते हैं और इस तरह से इन तीन गुणों से मुक्त हो जाते हैं, जो सत्वगुण, रजोगुण और तमोगुण से मुक्त हो जाते हैं। तो आप देखिए नारद मुनि क्या कह रहे हैं। नारद मुनि ने पहले तो बताया कि धृतराष्ट्र ने ये योग की विधि का पालन कर रहे हैं जहां पे वो जा चुके हैं, और इससे क्या होता है, अब उसका यहाँ पे उसके क्या फायदे हैं, उससे होता क्या है, वो अब यहाँ पे बता रहे हैं नारद मुनि।
कह रहे हैं कि जितासनो जितश्वासः, जित आसनो मतलब जित आसन, आसन मतलब अपने बैठने की का जो आसन है, जो बैठने का जो की जो जगह है उसे। जित श्वास और श्वास, श्वास मीन्स अपनी अपने सांस को संयमित करना। और प्रत्याहृत षड इंद्रिय, और प्रत्याहार, ये देखिए अष्टांग योग की पूरी विधि बताई गई है यहां पे नारद मुनि के द्वारा। तो कह रहे हैं प्रत्याहृत षड इंद्रिय, और प्रत्याहार के माध्यम से अपने षड इंद्रिय, षड इंद्रिय मतलब छह इंद्रियां, कौन कौन सी, तो पांच इंद्रियां और मन, इसे षड इंद्रिय कहते हैं। तो अपने मन और इंद्रियों को संयमित हो जाता है इससे। और क्या होता है, हरि भावनया ध्वस्ता, ये सब करने से क्या होता है, हरि भावना, भगवान के हम प्रेमी बन जाते हैं, भगवान हरि के की भावना हमारे हृदय में प्रकट हो जाती। और रज सत्व तमो मलह, और रजोगुण सत्वगुण और तमोगुण का जो प्रभाव है वो खत्म हो जाता है। तो ये नारद मुनि बता रहे हैं कि इस योग की विधि का पालन करने से क्या होता है। तो योग, इसे अष्टांग योग की विधि कहते हैं जो नारद मुनि यहां पे कह रहे हैं। और इसमें क्या होता है, तो अष्टांग योग की जो विधि है इसमें आठ अंग होते हैं इसके। सबसे पहले होता है यम और नियम। यम और नियम, यम मतलब जो चीजें हम कर सकते हैं और नियम मतलब जो चीज हम नहीं करना चाहिए। तो कुछ चीजें हमको करना चाहिए, कुछ चीजें नहीं करना चाहिए, इसे कहते हैं यम नियम। फिर उसके बाद आता है आसन। तो अब ये योग की जो विधि है इसे हम इस, ये जैसे हम शहरों में रहते हैं ना, बड़े बड़े नगर में और बड़े बड़े शहरों में हम इसको नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आसन का मतलब शुद्ध जगह होना चाहिए, या तो जंगल होना चाहिए, हिमालय पे चले जाओ, या फिर किसी धाम में, वृंदावन, जगन्नाथपुरी, द्वारका, तो ऐसे धाम में जहां भगवान का धाम है वहां पे हम इसको कर सकते हैं। तो वो जगह कम से कम सत्वगुणी जगह होनी चाहिए, रजोगुण में हम ये सब नहीं कर सकते। शहर का मतलब तमोगुण और रजोगुण, तो वहां पे हम इसको अष्टांग योग का पालन नहीं कर सकते। तो यम नियम और तीसरा हो गया आसन, ठीक है। चौथा स्टेज होता है, चौथा अंग होता है प्राणायाम। प्राणायाम यानी प्राण वायु को संयमित करना, अपने श्वास को, अपने सांस को संयमित करना, तो प्राणायाम कहते हैं उसको। फिर उसके बाद प्रत्याहार, तो प्राणायाम फिर प्रत्याहार। प्रत्याहार क्या होता है, प्रत्याहार मतलब सारे भौतिक कर्म छोड़ देना और सिर्फ आध्यात्मिक कर्मों को करना। तो हम भक्ति में अपने आप ये सारे कर, भक्ति में ये सब अपने आप मिला हुआ है, ये सारे जो ये जो अंग हैं भक्ति में अपने आप ये सम्मिलित हैं, है कि नहीं। तो जैसे हमने देखा यम नियम, तो जो भक्त होते हैं वो वैसे ही गलत चीजें नहीं खाते, वो तो सिर्फ भगवान का प्रसाद खाते हैं, गलत चीजें नहीं करते, क्योंकि वो वही कर्म करते हैं जो भगवान ने बताया भगवद गीता में। तो यम नियम वैसे ही हो गया। फिर आसन, भक्त लोग कहां रहते, मंदिर में, आश्रम में, या फिर वृंदावन में, या फिर मायापुर में, या द्वारका में, या जगन्नाथपुरी में। तो आसन भी हो गया, वो गलत जगह पे नहीं रहते। फिर उसके बाद प्राणायाम, तो हम जो जप करते हैं हरे कृष्ण महामंत्र का, ये प्राणायाम से भी उच्चतम विधि है। हरे कृष्ण महामंत्र का जप जो है वो प्राणायाम से भी बहुत आगे है विधि। फिर प्रत्याहार, प्रत्याहार मतलब सिर्फ
आध्यात्मिक कर्म करना, कोई भी भौतिक कर्म न करना। तो भक्त तो पूरे समय सुबह से रात तक बस भगवान की सेवा ही करते हैं, तो प्रत्याहार भी हो गया। उसके बाद अगली विधि होती है जो सात छठी विधि है, उसे कहते हैं धारणा। धारणा मतलब भगवान को अपने हृदय में धारण करना। तो जो हम मंदिर में जो भगवान की श्री विग्रह होती है, जो भगवान जो अपनी श्री विग्रह में जो अर्च अवतार है भगवान के, पूरे दिन भक्त उन्हीं के बारे में सोचता है। सुबह सुबह उठे मंगल आरती में भगवान का दर्शन, तो हृदय में अपने आप भगवान आ जाते हैं। उसके बाद पूरे समय आप भगवान के बारे में सोचते रहते हो सुबह से रात तक। और उसके बाद सातवीं जो विधि है वो ध्यान। तो जब आप भगवान, जब आप कर्म ही सिर्फ भगवान की आनंद, भगवान के प्रसन्न करने के लिए कर रहे हो, तो पूरे समय आप भगवान के बिना कुछ सोच ही नहीं सकते, तो ध्यान अपने आप हो जाता है। भूल ही नहीं पाते आप भगवान को, तो ध्यान तो हो गए अब पूरे समय भगवान का ध्यान। और अंत में समाधि, पूर्णतः भगवान में उनकी चेतना मिल जाती है, समाधि। तो वही यहां पे नारद मुनि कह रहे हैं कि धृतराष्ट्र जो है, तो यहां पे उस विधि के बारे में बता रहे हैं कि धृतराष्ट्र जो है वो, उन्होंने ये जो मार्ग है इसका पालन किया, और ये जो अष्टांग योग की विधि है इसका लक्ष्य क्या है वो भी नारद मुनि श्लोक में बता रहे हैं। देखिए, जितासनो जिताश्वास प्रत्याहृत षड इंद्रियः। जब सारी इंद्रियां संयमित हो जाएं, हमारे सांस सब कुछ हो जाए, ये भौतिक विधि है, इसका लक्ष्य क्या है? हरि भावनया, आप देखिए अपने स्क्रीन पे ये श्लोक दूसरी पंक्ति में, हरि भावनया, हरि की भावना, कृष्ण भावना। कोई भी योग हो, योग का मतलब क्या होता है? भगवान की भक्ति। कोई भी योग विधि हो, अंततः वो भगवान की भक्ति में ही मिलेगी जाके। कोई भी योगी हो, अगर वो भक्ति में नहीं आता तो वो योगी का कोई मतलब ही नहीं। योग का मतलब क्या? अगर भगवान ही नहीं है तो योग का क्या मतलब है कि नहीं? कोई हाथ पांव हिलाने से कोई योगी थोड़ी बन जाए। योगी का मतलब क्या? जो भगवान से जुड़ा हुआ है, जो भगवान जिसकी चेतना है वो योगी है। और जितने भी हमारे शास्त्रों में जितने भी महान संत साधु महात्मा जितने भी है, सब किसी को भी ले लो आप, हमारे नारद मुनि सबसे बड़े, उसके बाद कोई भी ध्रुव महाराज हो गए, प्रहलाद महाराज हो गए, हनुमान जी हो गए, रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, जितने भी शुद्ध भक्त हैं भगवान के, सभी उनके जीवन का बस एक ही लक्ष्य है, भगवत प्राप्ति, भगवान को प्रसन्न करना, भगवान की भक्ति करना, भगवान की सेवा करना। तो हरि भावनया, तो नारद मुनि क्या कह रहे हैं कि इससे क्या होता है? अब देखिए, इसको ध्यान रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है श्लोक में ये देखना। नारद मुनि ये नहीं कह रहे कि धृतराष्ट्र को भगवान से प्रेम हो गया था, ना, धृतराष्ट्र की भावना हरि की नहीं हुई थी। वो तो बता रहे हैं कि इस योग की विधि का लक्ष्य ये है। नारद मुनि कह रहे हैं कि इस योग की विधि का लक्ष्य क्या है? हरि भावना, कृष्ण भावना, भगवान की भावना, भगवान से प्रेम हो जाना। कोई भी योग की विधि है, अगर भगवान के प्रेम में नहीं मिल, अंत में भगवान से प्रेम नहीं हो रहा, तो वो योग का कोई मतलब ही नहीं है। योग का मतलब ही अंततः भगवान का प्रेम हो, भगवान से, भगवान के हम प्रेमी बनेंगे। अगर भगवान के प्रेमी नहीं बन रहे तो योग का कोई मतलब ही नहीं। तो वही यहां पे नारद मुनि कह रहे हैं कि इस विधि का पालन करने से युधिष्ठिर, हमें भगवान से प्रेम हो जाता है, हरि भावने, हरि की भावना आ जाती है। रज, और इससे क्या होता है? रज सत्व तमो मलह, हम रजोगुण, सत्वगुण और तमोगुण से ऊपर उठ जाते हैं,
हम तीनों गुणों को पार कर जाते हैं। क्यों? क्योंकि हम भगवान के प्रेमी हो जाते हैं। लेकिन आप ये ध्यान रखिए, बहुत महत्वपूर्ण है यहां पे ये ध्यान रखना इस श्लोक में कि धृतराष्ट्र कहीं भी ये सॉरी नारद मुनि कहीं भी ये नहीं कह रहे हैं कि धृतराष्ट्र को भगवान से प्रेम हो गया था। ना, धृतराष्ट्र को भगवान से प्रेम नहीं हुआ था, ये ध्यान रखना है। इस श्लोक में कहीं भी ये नहीं कह रहे, या कह रहे हैं कि योगी जब ये मार्ग पालन करता है तो उसे हो जाता है, ये धृतराष्ट्र को नहीं हुआ था। अब देखते हैं क्यों नहीं हुआ था, हम आगे देखेंगे। 55वां श्लोक, विज्ञानात्मनि संयोज्य क्षेत्रज्ञे प्रविलाप्यतम ब्रह्मण्यात्मानम आधारे घटाम्बरमिवाम्बरे। विज्ञानात्मनि संयोज्य क्षेत्रज्ञे प्रविलाप्यतम ब्रह्मण्यात्मानम आधारे घटाम्बरमिवाम्बरे। ट्रांसलेशन अनुवाद, धृतराष्ट्र विल हैव टू अमैलगमेट हिज प्योर आइडेंटिटी विथ इंटेलिजेंस एंड देन मर्ज इनटू द सुप्रीम बीइंग विथ नॉलेज ऑफ हिज क्वालिटेटिव वननेस एज अ लिविंग एंटिटी विथ द सुप्रीम ब्रह्मन। बीइंग फ्रीड फ्रॉम द ब्लॉक स्काई ही विल हैव टू राइज टू द स्पिरिचुअल स्काई। अब हम इसका अनुवाद देख लेते हैं हिंदी में, नारद मुनि क्या कह रहे हैं। तो नारद मुनि कह रहे हैं कि धृतराष्ट्र को अपनी चेतना को, अपनी बुद्धि से स्वयं को परब्रह्म में, स्वयं को ब्रह्म में लीन करना पड़ेगा ज्ञान के साथ, और अपनी स्वयं को भगवान के अस्तित्व में उसे मिलाना पड़ेगा, और इस भौतिक आकाश से दूर उसे आध्यात्मिक आकाश की ओर अग्रसर होना पड़ेगा। तो अब आप देखिए नारद मुनि क्या कह रहे हैं यहां पे धृतराष्ट्र के बारे में। कह रहे हैं कि विज्ञानात्मनि संयोज्य, विज्ञान आत्मनि संयोज्य। विज्ञान का मतलब साक्षात्कार, आत्म साक्ष, कि हमें पता चलना मैं कौन हूं। अभी हम क्या सोच रहे हैं, हम ये शरीर। विज्ञान का मतलब ये पता चल जाना कि हम ये शरीर नहीं है, हम क्या है, जीवात्मा है। तो विज्ञान आत्मनि, अपना विज्ञान, अपने बारे में जान लेना। अभी तो सब लोग जानते ही नहीं स्वयं को कि हम कौन है, सब ये सोच रहे हैं हम शरीर हैं। तो विज्ञान आत्मनि मतलब ये समझ जाना कि मैं कौन हूं। तो जब ये पता लग जाएगा तो क्षेत्रज्ञ प्रविलाप्यतम, तब इंसान ये समझ जाएगा कि वो ब्रह्म, वो ये शरीर नहीं है, वो जीवात्मा है और ब्रह्म है। ठीक है, फिर क्या, ब्रह्मणी आत्मानम आधारे, और फिर इसे आधार बनाकर कि हम, मैं ब्रह्म हूं, अहम ब्रह्मास्मि, ये आधार बनाकर घट अंबरम, देखिए अपने स्क्रीन पे घटाम्बरम इवाम्बरे। तो घट अंबरम, ये जो घट अंबर है, ये घड़े जैसा, मतलब ये जो ब्रह्मांड का अंबर मतलब आकाश, तो ये जो आकाश है इस आकाश को तोड़ के इवाम्बरे, वो दूसरी आकाश में चला जाना, मतलब आध्यात्मिक जगत में, जिसे हम वैकुंठ कहते हैं या जिसे ब्रह्म जगत भी कहते हैं। तो नारद मुनि यहां पर यह कह रहे, तो ये जो मार्ग है नारद मुनि बता रहे हैं, क्योंकि आप देखिए जैसे ही जीव भगवान से विमुख होता है उसे इस महत्तत्व में आना पड़ता है। महत्तत्व क्या है, ये भौतिक जगत को महत्तत्व कहते हैं। अब महत्तत्व क्यों इसको कहते हैं, तो आप में से जिन लोगों ने भी अभी ज्वाइन किया है वो लोग हमारे ब्रह्म संहिता के सत्र अटेंड कर सकते हैं। यूट्यूब चैनल पे हमारे ब्रह्म संहिता का प्लेलिस्ट है, उसमें जाके आप ब्रह्म संहिता के सत्र अटेंड कर सकते हैं। उसमें ये हमने बड़े विस्तार में इसकी चर्चा की है, महत्तत्व, ब्रह्म और ये सारी चीजें।
तो महत्त्व जो है यह है भौतिक जगत। तो जीव जब भगवान से विमुख होता है तो भौतिक जगत में आना पड़ता है, ठीक है। और महत्त्व यानी इस भौतिक जगत में आते ही हम स्वयं को इस भौतिक शरीर से जोड़ देते हैं। हम ये शरीर को ही स्वयं, हम ये समझते हैं कि मैं ये शरीर हूं, ठीक है। और हम अपनी शुद्ध चेतना, अहम ब्रह्मास्मि की, मैं ब्रह्म हूं, ये भूल जाते। अब ब्रह्म क्या है? परब्रह्म का अंश है। परब्रह्म कौन है? भगवान कृष्ण, उनके हम अंश हैं, वो भूल जाते, ठीक है। तो यहां पे अब नारद मुनि कह रहे हैं कि धृतराष्ट्र को क्या करना पड़ेगा। अभी चलो अष्टांग योग तो वो पालन कर रहा है, लेकिन उसे अपनी चेतना को, अपनी बुद्धि के माध्यम से, तो बुद्धि के माध्यम से ही, क्योंकि शारीरिक आयाम से ऊपर मानसिक, तो हम जो तपस्या करते हैं, जो हम कई तपस्याएं शास्त्रों में बताई गई हैं कि आप जंगल में जाके एक बिल्कुल जब बहुत ही गर्मी हो तो उसमें आप आग में बैठ के तपस्या करो, और अब एकदम बिल्कुल ठंड हो तो उसमें जल में रह के तपस्या करो, तो इस तरह के बड़े कठोर तपस्याएं बताई गई हैं। इससे क्या होता है, हम शारीरिक आयाम से ऊपर उठ जाते हैं, मतलब शारीरिक आयाम हम नष्ट कर देते हैं, इससे ऊपर उठ गए हम। फिर हम मानसिक आयाम को भी नष्ट कर देते हैं, क्योंकि मन से भी ऊपर उठ जाते हैं। फिर बुद्धि को भी नष्ट करना है, और फिर उस बुद्धि के माध्यम से हमको स्वयं को ब्रह्म यानी भगवान में, स्वयं को बिल्कुल अपनी चेतना को भगवान में मिला देना। तो ये मार्ग बता रहे हैं नारद मुनि कि ये उसे करना पड़ेगा। अब धृतराष्ट्र इस अवस्था में क्यों पहुंचे? अपने छोटे भाई महात्मा विदुर की कृपा से, क्योंकि विदुर की वजह से ही आज धृतराष्ट्र ये मार्ग का पालन कर पा रहे हैं। लेकिन धृतराष्ट्र को कभी भी भगवान का साक्षात्कार नहीं हुआ। अब देखिए, नारद मुनि ने कहीं ये नहीं कहा कि धृतराष्ट्र को भगवान के प्रेमी बन गया, भगवत चेतना आ गई, ना। जैसा हमने पहले भी चर्चा किया है कि भगवान के साक्षात्कार के तीन अलग अलग सीढ़ियां होती। पहली सीढ़ी कहलाती है ब्रह्म का साक्षात्कार होना। यह सबसे नीचतम साक्षात्कार है, सबसे छोटा नीचतम। ब्रह्म का मतलब जब हम ये समझते हैं कि भगवान, या हम ये समझते हैं कि जो परम जो सत्ता है वो निराकार है, हम भगवान को निराकार मानते हैं, उसे कहते हैं ब्रह्म का साक्षात्कार। तो जिन्हें कभी भगवान के दर्शन नहीं हुए, जिन्हें कभी भगवान का साक्षात्कार नहीं हुआ, या जिन्हें कभी भगवान ने उनके साथ कभी रेसिप्रोकेशन नहीं किया, उन्हें ऐसा लगता है कि भगवान निराकार है। कुछ तो शक्ति है वो मानते हैं, लेकिन जानते नहीं कौन है। तो वो सबसे नीचतम है, क्योंकि कुछ पता नहीं है, कंफ्यूज्ड है, एक दुविधा है, मन पता ही नहीं है क्या है, तो वो नीचतम है। जो उससे ऊपर उठते हैं उन्हें कहते हैं योगी। ये कौन, ये क्या कहलाते हैं? ये लोग कहलाते हैं ज्ञानी। जो भगवान को निराकार मानते हैं वो ज्ञानी कहलाते हैं। मतलब वो मन के आयाम पे होते हैं, कुछ बुद्धि के आयाम पे होते हैं, कुछ ऐसा होता होगा, वो अपने मनगढ़ंत, अपने मन के उपज से ये सब बातें सोचते हैं। तो ये नीचतम आयाम होता है। इससे ऊपर होता है योगी का आयाम। योगी कौन होते हैं? जो अष्टांग योग का पालन करते हैं, जो अपने हृदय में भगवान का दर्शन करने लगते हैं, उसे कहते हैं परमात्मा का साक्षात्कार होना। जो अपने हृदय में भगवान को दर्शन करते हैं, तो जो भगवान को बुद्धि से समझना चाहेगा वो सिर्फ भगवान का निराकार स्वरूप ही समझ पाएगा। वो भगवान को निराकार ही समझता रहेगा, क्योंकि वो भगवान का कभी साक्षात्कार नहीं कर पाएगा। जो योगी होते हैं वो भगवान को परमात्मा के रूप में साक्षात्कार करते हैं, और जो भक्त होते हैं, जो शुद्ध भक्त होते हैं, जैसे नारद मुनि, हनुमान जी, प्रहलाद महाराज, ध्रुव महाराज, ये लोग सब वैसे भक्त हैं जो सीधा भगवान का साक्षात्कार करते हैं, जिनके सामने भगवान खड़े हो जाते हैं, जो इन आंखों से दर्शन कर लेते हैं। ये सिर्फ शुद्ध भक्तों के साथ होता है। तो इसीलिए नारद मुनि ये नहीं कह रहे कि धृतराष्ट्र को कभी भगवान का साक्षात्कार हुआ, ना। क्यों नहीं हुआ कभी?
क्योंकि धृतराष्ट्र जो था वो अपराधी था, उसने पांडवों के प्रति अपराध किया था। भगवान के ऊपर कोई अपराध कर दे भगवान माफ कर देते हैं, लेकिन अगर उनके भक्तों को अगर कोई अपराध करेगा तो उसे भगवान माफ नहीं कर सकते। भले ही महात्मा विदुर की कृपा है धृतराष्ट्र पे, लेकिन तब भी धृतराष्ट्र को भगवान का साक्षात्कार नहीं हो पाया। क्यों? क्योंकि भगवान उससे क्रोधित थे। क्यों? क्योंकि उसने भगवान के शुद्ध भक्तों के प्रति अपराध किया था, और इसलिए दुनिया में सबसे बड़ा अपराध है साधु निंदा, वैष्णव अपराध। भगवान अपने प्रति अपराध माफ कर देते हैं, लेकिन अगर उनके भक्त के प्रति कोई अपराध कर दे तो भगवान माफ नहीं कर सकते। और इसीलिए धृतराष्ट्र, भले उसने योग पालन कर लिया, सब कुछ कर लिया, लेकिन भगवत साक्षात्कार उसको नहीं हो पाया। वो सबसे नीचतम साक्षात्कार ही उसको मिला, क्योंकि बिना भगवान के भगवान का साक्षात्कार नहीं हो सकता। तो ये हम यहां देख रहे हैं। आप में से जिन लोगों ने भी वीडियो लाइक नहीं किया, लाइक कर लीजिए, कमेंट कर लीजिए। अगले सत्र में हम चर्चा को आगे बढ़ाएंगे, आज यहीं समाप्त करेंगे। हरे कृष्णा।